अच्छा जनाब, ये इसका तरीका ये है कि आपने पहले यहाँ से लॉक को ऑफ़ करना है, फिर आपने जो है वो इस तरह से ये ब्रेक लीवर पकड़ना है और थ्रॉटल को पूरा ऐसे फुल पे पुश कर देना है। ठीक है, आपने इसको इसी तरह पकड़ के रखना है, छोड़ना नहीं है, और आपने फिर लॉक ऑन करना है। और ये देखें, इस तरह से पकड़ा हुआ है, लॉक ऑन है, ये आपको इसमें साइन भी दिख रहा होगा थ्रॉटल और ब्रेक का। तो ये आपने इस तरह से 10 सेकंड तक इसको जो है वो होल्ड करके रखना है इसी पोजीशन में। और 10 सेकंड बाद फिर आप जो है वो पहले ब्रेक को रिलीज़ करेंगे और फिर आप थ्रॉटल को रिलीज़ करेंगे। तो ये आपका जो है वो सॉफ्ट स्टार्ट और हार्ड स्टार्ट को टॉगल करेगा। यानी कि अगर आपका हार्ड स्टार्ट के अंदर है या जर्क स्टार्ट के मोड में है बाइक, तो वो सॉफ्ट स्टार्ट में चली जाएगी, और अगर सॉफ्ट स्टार्ट में थी तो वो हार्ड स्टार्ट में आ जाएगी। लेकिन इन बोथ केसेस आपको डिफरेंस लाजमी फ़ील होगा। तो जब तक आपको डिफरेंस फ़ील नहीं हो रहा, इसका मतलब कॉम्बिनेशन में सही से एक्टिवेशन नहीं हुई है, तो उसको दोबारा अटैम्प्ट करें वीडियो के मुताबिक।